तो हेलो गाइस, वेलकम टू थिंग्स हुआ। दोस्तों, वीवो फ़ोन से जब आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है, ऑडियो नहीं आ रहा है और उससे आप परेशान हो चुके हैं कि यार मैंने मोबाइल का पूरा स्क्रीन रिकॉर्ड किया और जो आवाज़ आना चाहिए वो नहीं आ रहा है, वो रिकॉर्ड नहीं हो पाया। तो उसके लिए हमको क्या करना चाहिए और ये प्रॉब्लम कैसे सोल्व करनी है, कैसे ठीक होगा ये परेशानी, इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, आपका काम हो जाएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे आपको लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसको दबा दीजिए। बाजू में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको दबाकर ऑन नोटिफिकेशन सेट कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों, अगर आप अपने वीवो फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और अगर आपको दोस्तों आवाज़ नहीं आ रहा है, ऑडियो नहीं आ रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए है। इसको देखने के बाद आपका प्रॉब्लम 100% सोल्व हो जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए मैं आपको ट्रिक बताऊंगा कि आपको किस तरह से स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है जिससे स्क्रीन रिकॉर्डिंग में ऑडियो आपका ज़रूर आए। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा। ये वीवो का फ़ोन है। यहाँ से अगर दोस्तों मैं नीचे इसको करता हूँ तो देखिए आपको यहाँ पे दिखाई देगा स्क्रीन रिकॉर्ड, ठीक है। इस पर दोस्तों मैं होल्ड करूँगा। अगर ये ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो ये 3 डॉट पे क्लिक करना है और बाजू में यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑप्शन नज़र आ जाएंगे। इन पर से आपको ऐसे बाजू में ले लेना है। जैसे देखिए यहाँ पर है मोटरसाइकिल मोड, तो इसको मैं यहाँ पे अंदर ले लेता हूँ, लेकिन अभी मैं लूँगा नहीं। इस तरह से आपको ले लेना है और ये जो ऊपर डन वाला बटन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए मैंने आपको बता दिया स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन को आप कैसे यहाँ पे लाओगे। अगर पहले से हैं तो आपको क्या करना है, इस पर होल्ड करना है, अपनी उंगली रखनी है और न्यू यहाँ पे ऑप्शन ओपन होके आ जाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर ये ऑप्शन ओपन होके आ रहा है और आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है रिकॉर्ड साउंड में। ये जो सेकंड वाला ऑप्शन है इसमें जाएंगे और दोस्तों यहाँ पर देखिए सिस्टम ऑडियो, माइक्रोफोन ऑडियो, 2 ऑप्शन है। तो ये मैं आपको दोनों ऑप्शन समझा देता हूँ। अगर दोस्तों आप सिस्टम ऑडियो सिलेक्ट करते हैं तो आप बिना माइक्रोफोन के जब अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेंगे तो आवाज़ आएगा। अगर आप एयरफोन लगाते हैं या फिर बाहर से कोई भी आप माइक आप अटैच करते हैं तो आवाज़ नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है दोस्तों, ये थर्ड वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है, सिस्टम ऑडियो एंड माइक्रोफोन साउंड। और इसको अगर आप दोस्तों सिलेक्ट करते हैं और इसके बाद क्या होता है, बाहर निकल जाइए। ये आपका सेटिंग हो चुका है। फिर आपको दोस्तों बाहर निकल के आ जाना है। अभी जब भी दोस्तों आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे, आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेंगे तो आप कैसे भी करो, माइक्रोफोन से करो, आप एयरफोन डालो अपने फ़ोन में या फिर बाहर से भी करो, लेकिन आपके वीडियो में आवाज़ ज़रूर आएगा। टेंशन लेने की बात नहीं है दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए। नीचे सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसको भी दबा दीजिए। बाजू में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको दबाकर ऑन नोटिफिकेशन सेट कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, मिलते आने वाले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना।